तब फिर उसके बाद नहीं तो बात ये 6 फिटिंग पे गई मशीन है और ये भी 4 रखी हुई है पेटी पैक। जिस व्यक्ति को भी लेना है नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करें। ये सारी फिटिंग आ गई है मशीन की यहाँ पे, और एक इधर फिटिंग रखी हुई है। और ये भैया लोग देखो सलवन से आए हैं मशीन लेने के लिए। भैया क्या नाम है आपका? शिवभरन। शिववरण। कहाँ से आए हैं आप? सलवन मुर्तजा नगर। ठीक। तो जिस किसी भाई को भी मशीन में इंटरेस्टेड है, मशीन लेना चाहता है, तो हमारे दिए गए नंबर पर संपर्क करें और आप हमसे कॉल करें या व्हाट्सअप करें, आपको तुरंत रिप्लाई दिया जाएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें।